वेलकम टू जीवन रक्षा कस्टार्ड। आज हम यूनानी की एक बहुत ही जबरदस्त दवा जिसका नाम है सदरम। ये सदरम सिरप 100 ml के पैक में आती है और इसकी कीमत मात्र 90 रुपया है। ये हर प्रकार की खांसी, जुकाम, सर्दी और फेफड़ों की तकलीफ को दूर करती है। इसमें तरह तरह की सामग्री दे करके इसे तैयार की गई है। अलसी, अजवाइन, वादियान, उन्नाब, आबरेसम, पोस्त खसखस, अरूसा का पत्ता, गुले गौजवान, अर्क कासनी, गुले मनक्सा और भी तरह तरह के जड़ी बूटियों से इसे तैयार की गई है। इसमें हर प्रकार की खांसी, नजला, जुकाम जैसे मरीजों के लिए बहुत ही बेहतर एक दवा है। नजला जुकाम होने पर, सर्दियों में होने वाले खांसी जुकाम, फेफड़ों में ये ताकत देती है, कफ को दुरुस्त करती है, पुरानी से पुरानी खांसी को ये दूर करती है। ये खुश्क मिजाज, कफ को जम जाना, बलगम को जम जाना, उसे तोड़ तोड़ करके ये बाहर निकालती है। गले में सूजन होना, गले में दर्द होना, खांसी रहने की वजह से कुकर खांसी, काली खांसी, पुरानी से पुरानी खांसियों में इसका इस्तेमाल करके फायदा उठाएं। बच्चों को 5 ml दें और बड़ों को 10 ml सुबह शाम इसे दें। बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगी। धन्यवाद।